अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड, फिनोर्फिन हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरोफिनारमाइन मेल्ट सिरप। ये जौन औषधि में आपको 23 रुपया 44 पैसे में मिल जाएगा और इसका ड्रग कोड 1758। अब आप लोग बताइए ये बाहर किस नाम से मिलता है। अब हम लोग इसके बारे में जान लेते हैं। यह सूखी खांसी, बंद नाक, छींकने, गले में जलन और एलर्जी जैसे लक्षणों जैसे आँखों से पानी आना के इलाज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इस सिरप का सेवन हमेशा डॉक्टर या फार्मासिस्ट की सलाह के अनुसार ही करें।